मौसम बदलते ही सर्दी खांसी फैमिलीज में शुरू हो जाते हैं, राइट। लेकिन 30 साल पहले मेरी मम्मी ने एक ऐसा नुस्खा, इनफैक्ट चमत्कारी नुस्खा अपनाया। मेरे घर में ना, टच वुड, 15-20 साल से कोई बीमार नहीं पड़ा है। अगर बीमार पड़ते भी हैं तो फटाफट बाउंस बैक कर जाते हैं। तो आज मैं आपके साथ ये पारिवारिक राज शेयर करने वाली हूँ थ्रू 3 अमेजिंग रेसिपीज व्हिच विल लिटरली ट्रांसफॉर्म योर इम्यूनिटी। सो लेट्स बिगिन। Alright, so the first recipe is बेसन का सीरा। अरे खाने वाला शीरा नहीं, पीने वाला सीरा। एंड आई प्रॉमिस यू, बॉम्बे मानसून हो, बारिश की बूंदे हो और गर्मा गर्म कंफर्ट फूड या ड्रिंक मिल जाए तो सोने पे सुहागा हो जाता है ना। सोने पे सुहागा तो और भी होता है, बिकॉज नॉट ओनली इज दिस डिलिशियसली कंफर्टिंग, आपको इम्यूनिटी भी दे रहा है, प्लस आपकी बॉडी को भी शील्ड कर रहा है बिकॉज ऑफ दीज चेंजिंग मानसून अटैक्स। तो स्टार्ट करेंगे थोड़े घी के साथ। एवरी प्योर थिंग एंड एवरी ग्रेट थिंग, स्पेशली इन पंजाबी हाउस होल्ड्स, बिगिन विद घी। अब ये ट्रेडिशनल रेसिपी ना सिर्फ स्वाद के लिए नहीं है। देखिए, बेसन में है प्रोटीन, इसमें नट्स पड़ेंगे विच इज़ अगेन हाई इन फैट्स, हाई इन प्रोटीन। सो एक्चुअली ये मैजिकल रेसिपी बड़ी होलसम भी है। बेसन इज़ हाई इन प्रोटीन, इसमें आमंड्स भी पड़ेंगे जिसमें हेल्दी फैट्स हैं, ढेर सारे विटामिन्स और मिनरल्स हैं। सो ऑन द होल ये इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत हेल्प करता है। एंड इन फैक्ट माय अगस्त्या लव्स दिस एज अ स्नैक। जब वो स्कूल से आता है शाम को या फुटबॉल के लिए जा रहा होता है तो मैं फटाफट उसे ये सीरा पिला देती हूँ। इट्स यमी ऑल्सो एंड कीप्स हिम नाइस एंड एनर्जेटिक थ्रू आउट द इवनिंग। लवली। जैसे ही वो हलवे वाली खुशबू आने लगे एंड दिस कलर बिकम्स नाइस एंड डीप, time to add the almonds. Almonds भी थोड़ा टोस्ट हो जाएंगे। And this part I actually love, जब मम्मी मुझे देती है ना गरम गरम सीरा, that little liquid के बीच में that wonderful bite of the almonds is just delicious. Actually जब मैं how do I say, बीमार तो पड़ती ही नहीं हूँ according to y'all, so I can't say. ओके चलिए, अब इसे थोड़ा सा और पौष्टिक बनाते हैं विद अ लिटिल पिंच ऑफ हल्दी। मैं ऑर्गेनिक हल्दी यूज़ करती हूँ। अगेन इट्स एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीसेप्टिक। थोड़ा सा जिंजर का पाउडर, सौंठ का पाउडर फॉर दैट लिटिल एक्स्ट्रा फ्लेवर, एंड हल्का सा सीरे वाला टच विद सम कार्डमम पाउडर, इलायची का पाउडर। इसे मिक्स कर दिया। फिर इसमें डालेंगे गर्मा गर्म पानी। Just give it all a nice mix. अब ये धीरे धीरे थिक होना शुरू हो जाएगा। देखिए किस तरह से अब ये थिक हो गया है। The consistency has thickened so beautifully. अब इसमें अगर आप पानी और डालना चाहें तो डाल सकते हैं। मेरी ये मेजरमेंट एक प्रॉपर कप ऑफ शीरा के लिए है। अब चलिए आपको ये कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। अब इसमें मुझे चीनी भी डालना है अभी, और थोड़ा और पानी भी। This has become nice and thick. This is exactly what you want. अब इसमें पहले डालते हैं थोड़ी चीनी। चीनी you can adjust according to your taste. थोड़ा सा और पानी डालूंगी इसमें, because as you keep boiling it, वो just keeps getting thicker and thicker. And हल्का सा pepper because it activates the curcumin of the turmeric. सर्दी खांसी होते ही डॉक्टर के पास भागने की जो आजकल हमें आदत हो गई है ना,
ये हमें बंद कर देना चाहिए। कभी कभी घर के नुस्खे भी काम आते हैं एंड आई नाउ डेज रियली प्रेफर आई लीन मोर टुवर्ड्स घर के नुस्खे देन रनिंग टू द डॉक्टर। जैसे अदरक तुलसी का काढ़ा, शहद काली मिर्ची का एक शॉट, इनफैक्ट एक बहुत ही अच्छा इम्यूनिटी शॉट मैं हर सुबह कंज्यूम करती हूँ। नेक्स्ट रेसिपी एक्चुअली उसी की है। सो अमेजिंग। मम्मी चीनी थोड़ा ज़्यादा डालती थी, बट अदर देन दैट दिस इज ट्रूली अ स्ट्रेस बस्टर। वैसे मॉनसून्स में स्ट्रेस भी बहुत होता है बिकॉज यू आर रनिंग अराउंड ट्राइंग टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स, मूड स्विंग्स होते हैं एंड स्ट्रेस बस्टर्स आर नॉट जस्ट फूड, दे आर ऑल्सो अदर एक्सरसाइजेज लाइक योगा। थोड़ी सी धूप अगर आए तो बाहर धूप में बैठ जाइए, थोड़ा सा अपने आप में मग्न होकर डू सम इंट्रोस्पेक्शन, एक अच्छी सी बुक पढ़ लीजिए। देयर आर मैनी वेज टू काम योरसेल्फ डाउन। अब एक और चीज़ है जो मैं एज अ रूटीन फॉलो करती हूँ। एवरी मॉर्निंग उठते ही मैं एक इम्यूनिटी शॉट पीती हूँ। इट्स लिटरली अ शॉट। मेरी पूरी फैमिली पीती है एंड टच वुड सो फार वी आर डूइंग गुड। नॉट ओनली इज इट रियली गुड फॉर द सिस्टम, एक काइंड ऑफ एनर्जी बूस्ट भी देता है अर्ली मॉर्निंग। ऐसे में चाहिए आपको एक ऐसी फिक्स जो इंस्टेंट एनर्जी भी दे एंड साथ ही बीमारियों से लड़ने की शक्ति भी। सो टुडेज दिस इम्यूनिटी बूस्ट शॉट इज माई फैमिली सीक्रेट। हर सुबह हम इसे पीते हैं, बड़ी शिद्दत के साथ पूरी फैमिली पीती है। यूजुअली तो सब अपना अपना कंकॉक्शन बनाते हैं क्योंकि किसी को खट्टा कम चाहिए, किसी को हल्दी ज़्यादा चाहिए, बट आज मैं सबके लिए अपने स्टाइल का बना रही हूँ। सो सम हल्का ल्यूक वार्म वाटर। ये कोई काढ़ा नहीं है, ये कोई कड़वी दवा नहीं है। ये एक नेचुरल बूस्टर ड्रिंक है जो आपको एक वेकअप कॉल देगा और आपकी रूप प्रतीक्षा प्रणाली को एक्टिवेट करेगा। इन सिंपल वर्ड्स आपकी इम्यूनिटी को बरकरार रखेगा। देखिए कितना आसान है इस ड्रिंक को बनाना। कुछ ही सुपर फूड्स के साथ ये बन जाती है एंड ऑल ऑफ दीज आर अवेलेबल इन एवरी किचन, है ना। आपकी बॉडी को क्लेंस करता है, आपकी डाइजेशन में हेल्प करता है एंड लाइक आई सेड इन द बिगिनिंग, अ ग्रेट वेकअप कॉल इन द मॉर्निंग। चीयर्स। इसे अपनी डेली रूटीन का हिस्सा बनाइए सो इट विल बी परफेक्ट फॉर यू टू कॉम्बैट एनी ऑफ द प्रॉब्लम्स दैट चेंजिंग वेदर ब्रिंग्स। अब आते हैं उस रेसिपी पे जिसके बिना मेरी फैमिली का मॉनसून कंप्लीट ही नहीं होता। अगर किसी को भी थोड़ी सर्दी हो या थोड़ा ढीलापन लगे, मेरी मम्मी का ना एक ही सोल्यूशन होता था, ये प्रेशर वाला चिकन सूप। माँ के हाथ का स्वाद और उनकी ममता इस सूप में दोनों ही हैं। मम्मी हमेशा कहते थे कि जब शरीर कमज़ोर होना तो उसे गर्माहट और पोषण दोनों की ज़रूरत है एंड दिस सूप इज़ एब्सोल्युटली परफेक्ट फॉर दैट। बिलीव मी, ये सूप एक हीलिंग एलिक्सर है एंड अ इमोशनल एंकर है जो अपने शरीर को अंदर से ठीक करता है। ये चिकन सूप ना नॉट ओनली इज इट टेस्टी बट इट इज़ हाई इन प्रोटीन और बहुत ईजिली डाइजेस्ट भी हो जाता है। इसमें हम ऐड करेंगे गरम मसाले एंड लॉट्स ऑफ फ्रेश हर्ब्स टुवर्ड्स द एंड, थोड़े बहुत बेसिक इंग्रेडिएंट्स जिससे हमारा सूप और भी पौष्टिक और भी फुल ऑफ फाइबर हो जाएगा and highly fragrant as well. लहसुन, अदरक, इन सारे इंग्रेडिएंट्स में ना ढेर सारी इम्यूनिटी बूस्टिंग प्रॉपर्टीज होती हैं।
Actually, I really like lots of ginger in the soup because it gives a beautiful kick of flavor. मम्मी के खाने में ना एक बात बहुत ही स्पेशल थी, चाहे जो भी डिश बना लें, कभी भी नमक या चीनी कम नहीं होता था. इट ऑलवेज यूज टू बी परफेक्ट एंड ऑलवेज मेजर्ड जस्ट विद द अंदाज. कभी भी उन्होंने स्पून नहीं इस्तेमाल किया टू मेजर द इंग्रेडिएंट्स. आई प्रॉमिस यू. मैं देखिए हेल्दी खाना तो मैं आपको सिखा दूंगी कैसे बनाना है और कैसे खाना है ये भी सिखा दूंगी, लेकिन देयर आर सर्टेन थिंग्स व्हिच आई कैन नॉट टीच यू. आई कैन ओनली एडवाइज यू. आप जितना भी पोषण खाना खा लो, जितने भी मेडिसिन ले लो, इफ़ यू डोंट स्लीप वेल ना, इट्स अ बिग प्रॉब्लम. मैं अभी अपनी सारी टीम को यही बोल रही थी. ये लोग 12 बजे सोते हैं, फिर 3 बजे उठ जाते हैं, या 3 बजे सोते हैं, फिर 6 बजे उठ जाते हैं. इट डजंट वर्क गाइज. फिर आप जितनी भी डाइटिंग कर लो, जितना कुछ भी कर लो, अ रेगुलर स्लीप पैटर्न इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू बिल्ड योर इम्यूनिटी, टू कीप यू सेफ एंड टू कीप यू एक्टिव. वैसे तो मेरी टीम काफ़ी अच्छा काम कर लेती है कम स्लीप में, बट that's not what I advise them to do. वैसे तो आप सारे इंग्रेडिएंट्स एक साथ डाल के, पानी डाल के प्रेशर कुकर लगा सकते हो, लेकिन मैं चिकन को थोड़ा सा ब्राउन करना प्रेफर करती हूँ बिकॉज उससे भी फ्लेवर थोड़ा ज़्यादा इंटेंस हो जाता है. सो आई लाइक टू डू दैट, और रादर शुड आई से मॉम यूज्ड टू लाइक टू डू दैट. ओके, नाउ वील गो इन विद द रेस्ट ऑफ द इंग्रेडिएंट्स. एंड आलू इस सूप में बहुत ही मैजिकल रोल प्ले करता है. इट्स लाइक अ कंप्लीट मील इन इटसेल्फ. आलू गिव्स दैट लवली स्टार्च. आपको मिल रहे हैं सारे विटामिन्स एंड मिनरल्स थ्रू द वेजिटेबल्स एंड ग्रेट क्वालिटी प्रोटीन थ्रू द चिकन. सो लिटरली इसके साथ अगर आप और कुछ भी ना खाए ना तो पेट भर जाएगा और दिल भी. इट्स ट्रूली चिकन सूप फॉर द सोल. अब इस सूप की खासियत ही है कि इसमें ढेर सारे हर्ब्स पड़ते हैं, पर इस स्टेज पे मैं डालूंगी धनिए के स्टेम्स को, और इस स्टेम्स में इतना फ्लेवर होता है, इतना फ्लेवर होता है. आई डोंट नो व्हाई पीपल थ्रो इट. मे बी दे जस्ट डोंट नो कि दिस इज एक्चुअली मैजिकल. और जो धनिए के पत्ते हैं वो मैं एंड में डालूंगी. क्यों? क्योंकि इट्स अ वेरी डेलिकेट हर्ब. तो आप शुरू में डालोगे तो उसका कोई फ्लेवर नहीं आएगा. चलिए अब डालते हैं इसमें पानी. ऑलरेडी लुकिंग सो ब्यूटिफुल. लुक एट दिस, नाइस एंड फ्रेश. कितने सारे वेजिटेबल्स भी हैं, colorful and truly soothing. बस 2-3 सीटियां and desi style chicken soup will be ready. तो देखा आपने कैसे हमारी फैमिली ने ये 3 सिंपल एंड इफेक्टिव रेसिपीज और कुछ हेल्दी हैबिट्स के साथ मॉनसून्स या फिर किसी भी वेदर चेंज के चैलेंजेस को कॉन्कर कर लिया.
बेसन का सीरा, दैट लवली इम्यूनिटी शॉट एंड मेरी माँ की जादुई चिकन सूप। ये सिर्फ रेसिपीज नहीं है, ये है प्यार, पोषण और प्रतिरक्षा। Look at this. इस मॉनसून आप भी बनाइए अपनी फैमिली को स्ट्रॉन्ग एंड मेक दीज वंडरफुल रेसिपीज, स्टार्ट योर वेलनेस जर्नी। और हाँ, अगर आपके पास भी कुछ ऐसे फैमिली नुस्खे हैं ना विच इज़ गुड फॉर योर हेल्थ, नानी दादी के दिए हुए, डू शेयर देम इन द कमेंट्स। लेट्स क्रिएट अ कम्युनिटी वेयर वी लर्न फ्रॉम ईच अदर एंड शेयर विद ईच अदर। याद रखिए, हेल्थ इज वेल्थ एंड फैमिली हेल्थ सबसे ऊपर, राइट? सो एंजॉय दिस लवली मॉनसून। वैसे हम बॉम्बे वाले तो मॉनसून से परेशान हैं फिलहाल। आई एम गोइंग टू एंजॉय दिस सूप।